अस्सलाम-ओ-अलैकुम नाजरीन, मैं हूं हसन अली और आप देख रहे हैं हसन इन्फो टीवी। नाजरीन, गोश्त, अंडे, सब्जियां, फल, यहाँ तक कि खाने की हर चीज़ हम फ्रिज में रख देते हैं ताकि लंबे अरसे तक महफूज रह सके। और सबका ही ये तजुर्बा सही भी साबित होता है कि चीज़ें फ्रिज में रखने से ख़राब नहीं होती बल्कि 1 से 2 माह तक भी सही रहती हैं। मगर बाज़ औक़ात गोश्त और अंडे फ्रिज में ज़्यादा दिनों तक रखने से वो ख़राब हो जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि लंबे अरसे तक फ्रिज में अशिया को रखना जानलेवा भी साबित हो सकता है? ये एक आम बात नहीं है। यही वजह है कि कुछ चीज़ें फ्रिज में रखने के बावजूद भी ख़राब हो जाती हैं। इस हवाले से माहिरीन बताते हैं कि अंडों और गोश्त को ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन तक फ्रिज में रखें, इसलिए क्योंकि फ्रिज के अंदर एक ऐसी गैस होती है जो ठंडक देती है और चीज़ों के दर्जा हरारत को फ्रीज कर देती है। यूं वो तमाम चीज़ें जो हम फ्रिज में रखते हैं, इनका दर्जा हरारत बाहर की चीज़ों से ज़्यादा हो जाता है, जिससे इनकी कसाफत और जायका ख़राब नहीं होता। मगर 3 दिन से ज़्यादा जब आप अंडों और गोश्त को फ्रिज में रखते हैं तो इनका दर्जा हरारत तो फ्रीज हो जाता है, लेकिन गोश्त के अंदर मौजूद फाइबर इससे ख़राब होने लगते हैं। यही मसला अंडों के साथ है कि अंडों की झिल्ली ख़राब होने लग जाती है। इसलिए अब से आप भी मोहतात हो जाएं और अंडे गोश्त को 3 दिन तक ही फ्रिज में रखें।